हर कॉफ सिर्फ सिंपल कॉफ नहीं होता, कुछ वार्निंग साइंस है जो पेरेंट्स मिस कर देते हैं। ये है 5 कॉफ वार्निंग साइंस, जिसका मतलब है आपको पीडियाट्रिक पल्मोनोलॉजिस्ट के पास अभी जाना चाहिए। 1, हर रात कॉफ होना। 2, कॉफ से नींद डिस्टर्ब होना। 3, कॉफ की वजह से वेट गेन इफेक्ट होना। 4, हर महीने सेम कॉफ के लिए डॉक्टर के पास जाना। 5, वेट कॉफ जो 4 हफ्ते से ज्यादा चले। ये नॉर्मल कॉफ नहीं है, ये रेड फ्लैग्स है। गुड न्यूज, ये क्योरेबल है। इन साइंस को इग्नोर मत करिए, इस पोस्ट को सेव करिए, उन पेरेंट्स के साथ शेयर करिए जिनको जरूरत है, और फॉलो करिए फॉर मोर लाइफ सेविंग टिप्स।